हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू निधिज किचन। आज मैं आपके लिए रेसिपी नहीं लेकर आई हूँ। आज मैं आपके लिए बदलते मौसम में अगर आपको सर्दी जुकाम, गले में खराश, छाती में बलगम जमना या कोई भी बीमारी अगर आपको हो रही है तो आप उसमें इस काढ़े को, होम रेमेडी को आप बनाकर यूज में ले। फ्रेंड्स, इससे आपको बहुत ही ज़्यादा आपके गले में आपको बहुत ज़्यादा आराम होगा। आपको बिल्कुल भी, आपके बच्चों को, आप बड़ों को, सभी को आप ये दे सकते हैं। आपको बिल्कुल भी ज़्यादा परेशानी की ज़रूरत नहीं है। आप फटाफट से सभी कीटाणुओं को दूर भगा सकते हैं और आप गले में फटाफट से आराम पा सकते हैं। बड़े बुजुर्ग सभी इस काढ़े को ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जब सर्दी का मौसम शुरू हो गया है तो सभी इस काढ़े को ज़रूर यूज में ले। तो आज मैं इसकी रेसिपी आपके लिए लेकर आई हूँ। इसे बनाने के लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले हम एक पैन लेंगे, उसमें मैं डाल देंगे 1 गिलास पानी। पानी को हम उबलने देंगे। पानी हमारा अच्छे से उबाल आना शुरू हो गया है, गर्म हो गया है। इसमें मैं डाल दूंगी 1/2 टेबल स्पून काला नमक। काला नमक डालने से फ्रेंड्स हमारा गला साफ होता है। अब मैंने इसमें डाल दिए 1/2 टेबल स्पून दालचीनी पाउडर। इससे सर्दी जुकाम में बहुत फ़ायदा मिलता है। और ये मैंने ली है 3 से 4 काली मिर्च और 3 से 4 हम इसमें लौंग डाल लेंगे। इसको हम खलपत्ते में डालकर इसे हम कूट लेंगे, या फिर आप इसको अदरक को भी इसी में डालकर कूट सकते हैं, नहीं तो आप इसे डायरेक्ट अदरक किसनी में किस कर भी आप इसे डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने लौंग और काली मिर्च को कूट लिया है। अब हम इसे काढ़े में डाल देंगे। आप इसे अदरक को हम इसमें घिसकर डाल देंगे। फ्रेंड्स, आप चाहे तो सभी चीज़ों का पाउडर बना सकते हैं मिक्सर में पीसकर, और आप पूरी सर्दी में इसे इंजॉय कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आप इसकी चाय भी बना सकते हैं, जैसे मैं काढ़ा बता रही हूँ। ये मैंने लिया है सूट को भी हम कूट कर डाल देंगे। तो जैसे फ्रेंड्स, मैंने काढ़ा बनाना बताया। अगर आपको काढ़ा नहीं पीना है, आपको चाय पीनी है, तो आप यही सभी सामान डालकर आप इसमें दूध ऐड कर दीजिए और उसको उबाल लीजिए। आपकी चाय बनकर बिल्कुल रेडी हो गई। मैंने इसमें सूट डाल दिए। अब ये मैंने लिए है 5 से 6 तुलसी के पत्ते। इसमें बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद ये होते हैं और ये सभी के घर में तुलसी अवेलेबल होती है, तो आप इसे ज़रूर यूज में लें। तो फ्रेंड्स, मैंने इसे 5 से 6 पत्ते काढ़े में डाल दिए हैं। अब हम इसे थोड़ी सी मिठास देने के लिए हम इसमें डाल देंगे गुड़। गुड़ भी फ्रेंड्स बहुत ही गर्मी देता है। गुड़ में बहुत गर्मी होती है, तो आप जितना मिठास इसमें देना चाहते हैं उतना आप इसमें गुड़ ऐड कीजिए। तो फ्रेंड्स, मैं इसमें गुड़ डाल दूंगी। फ्रेंड्स, आपको इसको जब इतना उबालना है कि ये 1 गिलास से आधा गिलास से भी कम ये हो जाए, इतना आपको इसे उबालना है। तो फ्रेंड्स, देखिए मेरा काढ़ा अच्छे से उबल गया है। अब मैं इसे छान लूँगी। तो फ्रेंड्स, आप इसे कपड़े में भी छान सकते हैं और चाय छन्नी में भी आप इसे चाय छान सकते हैं। तो फ्रेंड्स, हमने इसे छान लिया है। अब आप इस काढ़े को हल्का सा गुनगुना ही आप इसे पिए, तभी ये आपके लिए बहुत ही फायदेमंद होगा। तो फ्रेंड्स, आपको मेरे काढ़े की होम रेमेडी की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर कीजिए, और जो मेरे चैनल पर नए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिल सके। तो फ्रेंड्स, इस काढ़े को आप सर्दी में एंजॉय कीजिए। बाय बाय।